This is the last chapter now, that is biotechnology and its applications. ठीक है, अभी तक हमने जो चैप्टर पढ़ा बायोटेक्नोलॉजी का, दैट वाज द प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेस. नाउ वी हैव टू डू द बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशंस. मींस वी हैव स्टडीड अबाउट द प्रोसेस बाय विच द आरडीएनए टेक्नोलॉजी इज परफॉर्म्ड. वी हैव स्टडीड अबाउट द मेन, यू कैन से, स्टेप्स बाय विच द biotechnology, RDNA technology that leads to the recombinant formations. Okay, how to locate the recombinants, how to you can say separate out the recombinants from the non-recombinants. Then har cheez humne jo uske mein processes wise padhi, wo sari cheeze humne wahan pe padh li ki banana kaise, with the help of the molecular scissors we are going to cut it, with the help of the molecular glue we are going to join the blunt parts of the DNA. Okay, then the DNA of the foreign material, of the host material, vector, they are cut at special sites, joined and rejoined. Okay, then they are allowed to undergo the several of the cycles for the amplifications. So ye sari cheeze humne jo padhi, they were all the, you can say, the parts of the process. Okay, jo abhi tak hum logo ne pad liya about the biotechnology, that was all about the process. Now after studying the whole of the process, सारा पढ़ लिया कैसे करना है, कहाँ पे क्या चीज की जरूरत है, enzymes कौन से चाहिए, कौन कौन से हमें apparatuses चाहिए हैं पूरे process में, वो सारा कुछ हमने पढ़ लिया processes में. अब ये सब कुछ आ गया, करना ऐसे है, लेकिन अब उस सारे में हमने apply कहाँ कहाँ किया है, कहाँ कहाँ पे ये already apply हो चुकी है RDNA technology, कहाँ कहाँ पे new products जो है वो available हो चुके हैं हमारे पास. Okay, so that is all we have to study here, that is about the biotechnological applications, mainly the applications that involves the genetically modified organisms. Okay, organisms jinko genetically modified kar diya, may it be the plants, may it be the bacterial members, may it be the fungal members, animals. Okay, jo bhi organisms hain, plants hain, fungi hain, bacteria hain, animals hain, इन सब में जहां जेनेटिकल मॉडिफिकेशन हो चुकी है, ठीक है, इन दीज टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स वेयर द जेनेटिकल मॉडिफिकेशन हैज, जेनेटिक मॉडिफिकेशन हैज टेकन प्लेस. मॉडिफिकेशन मींस वी हैव मॉडिफाइड इट्स ओन डीएनए, ठीक है, फॉर द थिंग दैट विच वी रिक्वायर, राइट, जो डिजायरेबल चेंज हम चाहते थे उसके लिए हमने इनका जेनेटिक मटीरियल को हमने मॉडिफाई कर दिया. एक चेंज आ गया उसके अंदर, changed behavior show कर रहे हैं, changed characteristics show कर रहे हैं. These type of the organisms are hence called as GMOs, that are genetically modified organisms. ठीक है, so यहाँ पे हमारे पास availability हुई genetically modified organisms की. GMOs are the genetically modified organisms, the organisms in which their genetic material has been modified or has been introduced with a change, the desirable change which is required in their own, you can say, survival, for their survival, for their better growth, for their better yield. ठीक है, इन चीजों के लिए जो जो modifications की जरूरत पड़ी वो कर दी, और जो हमारे पास end product आया जिसको हमने enhance किया है खुद, ठीक है, nature ने एक feature देके भेजा था लेकिन हमने उसको enhance कर दिया, that is, it is called as a genetically modified organism or a GMO. ठीक है, what benefits are there or what are the advantages that are exhibited for a GMO? एक GMO है तो उसके लिए हमारे पास different benefits क्या आते हैं? हमने तो कह दिया कि nature ने एक हमें organism दिया लेकिन हमने उसको modify कर दिया using the various techniques and the processes. We have modified it genetically, मतलब gene level पे जाके हमने changes कर दी. आगे आने वाली प्रोजेनी भी उनकी विद अ चेंज्ड जेनेटिक मटेरियल आएंगी. सो व्हाट आर द वेरियस बेनिफिट्स व्हिच आर शोन और डिपिक्टेड बाय द जीएमओस, दैट इज जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स, की क्या क्या खासियत शो करते हैं, बेनिफिट शो करते हैं, एडवांटेजेस शो करते हैं ओवर द नेचुरली ग्रोइंग प्लांट्स. ठीक है, सबसे पहला, दे विल बी टॉलरेंट टू द चेंजिंग एबायोटिक कंडीशंस, है ना, जो एबायोटिक कंडीशंस में सबसे बड़ी एक दिक्कत आती थी प्लांट्स की, क्रॉप्स लगी हुई है. अभी जैसे इस टाइम पे क्या है, मौसम जो है वो बहुत ज्यादा डिफरेंट चल रहा है फ्रॉम द प्रीवियस ईयर्स. इट हैज बीन टू कूल, है ना, इतने दिनों के लिए इतना ज्यादा ठंडा और बहुत ज्यादा ठंडा रह रहा है. सो इफ द टेम्परेचर इज सो लो फॉर सो लॉन्ग, है ना, तो देयर इज एन अनसर्टन कंडीशन, राइट.
अब क्या होगा, जो प्लांट्स है यूजुअली वो अनसर्टन कंडीशंस के आते ही अपने अपने बिहेवियर्स चेंज कर देते हैं, मीन्स दे विल बी अंडरगोइंग द यू कैन से नेगेटिव बिहेवियर, ठीक है। नेगेटिव बिहेवियर मतलब उनका ग्रोथ कम हो जाएगा, उनका जो टॉलरेंस है वो कम हो जाएगा, ठीक है। दे वोंट बी टॉलरेटिंग दोज चेंजिंग एनवायरमेंट्स एंड हेंस दे विल बी नॉट शोइंग द गुड ग्रोथ, ठीक है। तो ऐसे में सबसे पहला ध्यान इनको रखा गया जीएमओज में कि उनको एबायोटिक रेजिस्टिव बना दिया गया, ठीक है। सो दैट इज दे हैव नाउ बिकेम टॉलरेंट, इंक्रीजिंग देयर टॉलरेंस ऑफ फॉर एबायोटिक स्ट्रेसेस। स्ट्रेसेस मीन्स द कंडीशंस दैट विच क्रिएट्स द टू मच ऑफ लॉस, ठीक है, राइट। जी क्लियर हुआ। दिस इज टॉलरेंस फॉर एबायोटिक स्ट्रेसेस मीन्स एबायोटिक फैक्टर्स लाइक दैट ऑफ पीएच है, सॉइल नेचर है, या टेम्परेचर है, ड्रॉट कंडीशन है, ठीक है। तो कुछ भी कंडीशन उनके लिए ये क्या है, दे आर बिकमिंग टॉलरेंट, दे वॉन्ट बी नाउ शोइंग एनी ऑफ द एडवर्स इफेक्ट्स टूवर्ड्स इट, ग्रोथ विल बी एज कॉमनली गिवन। सेकेंड इज जितने भी प्लांट्स में, अगर जैसे हम लोग प्लांट्स को डायरेक्टली कंज्यूम करते हैं या कोई और प्रोडक्ट्स जिनको हम लोगों ने कंज्यूम करना है न्यूट्रिशनली, है ना, फूड वाइज, जो फूड की फॉर्म में जिनको कंज्यूम किया जाता है, तो दूसरा ध्यान रखा जाएगा कि उनकी न्यूट्रिशनल क्वालिटी जो है, क्वान्टिटी प्लस क्वालिटी, वो इनहांस करी जाए, ठीक है। सो यू कैन से दैट इज इट हैज इनहांस्ड न्यूट्रिशनल वैल्यू, ठीक है। न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो एनहांस्ड मिलेगी, जैसे हम लोगों ने गोल्डन राइस वगैरह की एग्जांपल हमारी बुक में नहीं है, बट अदरवाइज वी माइट बी नोइंग इट। तो गोल्डन राइस दैट वाज अ रिच सोर्स ऑफ द विटामिंस, नाउ ना विटामिन बी12 आई गेस, तो दैट इज अ रिच सोर्स नाउ बिकॉज इट हैज बीन मॉडिफाइड गिविंग यू मोर अमाउंट ऑफ द विटामिंस, ठीक है। एज कम्पेयर टू द नेचुरली ग्रोइंग जीएमओ इज मोर मॉडिफाइड इन इट्स न्यूट्रिशनल वैल्यूज एज वेल, ठीक है। देन आफ्टर दिस बिकमिंग एबायोटिक रेजिस्टेंट हो गया, जो अब इनके केमिकल और बिहेवियर्स हैं टूवर्ड्स द वेरियस केमिकल्स से, जैसे पेस्टिसाइड्स हो गए, फंगीसाइड्स हो गए, ठीक है, वीडीसाइड्स हैं, ठीक है। सो दे आर नॉट बिकमिंग मोर डिपेंडेंट ऑन दोज ऑल्सो, मीन्स दीज जीएमओज दे कैन इटसेल्फ फाइट अगेंस्ट ऑल दीज पेस्ट एंड द इंसेक्ट्स एंड द वीड्स, मतलब वीड्स जो हमारे अनवॉन्टेड प्लांट्स हैं उनके लिए, जो इन्होंने फाइटिंग करना है, अपनी एक स्पेस बनानी है, अपना सर्वाइवल करना है, पॉसिबली दे आर डूइंग इट बाय देयर ओन, ठीक है, अपने आप ही कर रहे हैं। सो वी कैन से दे आर ऑल्सो मोर टॉलरेंट टू द बायोटिक फैक्टर्स, है ना, और वी कैन से सिंपली दे हैव रिड्यूस्ड द डिपेंडेंसी ऑन द केमिकल्स, ठीक है, ये भी लिख सकते हैं आप। सो रिड्यूस्ड द डिपेंडेंसी ऑन, रिड्यूस्ड डिपेंडेंसी ऑन chemicals, chemicals such as, you can write it, chemicals such as pesticides, insecticides, fungicides, etc. okay, okay, done. So they are showing more of their you can say balanced behavior towards the various other biological factors those who are growing along the way, okay. Then after the harvest is made, there is more of the loss which is given to the, you can say, crops. How? Say during the growth, that is during the growth period or developmental period, we have provided everything efficiently to all the plants, right? But because of certain changes during the cycle, during their growth, during the development, some of the plants might have undergone through the various of the destructions, ठीक है, during the cycle or during the harvest. हार्वेस्टिंग टाइम पे भी क्या है, जब भी हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, हो सकता है उस टाइम पे जो सीड्स है वो पहले ही डिस्पर्स होते जा रहे हैं या वो ब्रेक हो जाते हैं, ठीक है, वो अपनी कंडीशंस जो है, एप्रोप्रिएट स्ट्रक्चर्स जो है उनको बना नहीं रख पाते थे पहले जो नेचुरली ग्रोथ थे। लेकिन अब यहाँ पे जो जीएमओ है उनमें भी ध्यान दिया गया कि जितना यील्ड है उसको इंक्रीज किया जाए, प्लस जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस है उनको भी कम किया जाए, ठीक है। सो जो बेनिफिट जीएमओ से हमें मिला, दैट इज ऑल्सो द रिड्यूस्ड पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस, हार्वेस्टिंग के बाद के जो लॉसेस, मतलब अमाउंट ऑफ द यील्ड, जो यील्ड हमें मिलती थी उसमें से भी ये प्रॉपर यील्ड जो है वो हमें दे पाए, ठीक है, राइट।
done. After this, this is a post-harvest process. Okay. After this, there is the minerals that which are taken. The nutritional values will be enhanced. The more of this dependency on the chemicals will be reduced. All these are going to happen only when the good intake will be there by the organisms. ठीक मतलब minerals जब ये ज़्यादा ज़्यादा use करेंगे, efficiently use करेंगे, plus efficiently uptake करेंगे, पहले तो uptake करेंगे, फिर use करेंगे, ठीक है? तो जब ये minerals की requirement इनको पूरी हो रही है, plus इनका लेने का जो एक phenomena था, उसको enhance कर दिया गया, उससे uptake बढ़ गया, उससे usage बढ़ गया, उससे ये सारी efficiencies जो हैं ये भी आ गई, उससे ये सारे products जो हैं हमारे पास ये जो सारे benefits हैं सारी ये सारे हमारे पास available होता है. So this has also led to the increased efficiency of mineral uptake and usage. ठीक है minerals का uptake में भी efficiency बढ़ा दिया, usage में भी efficiency बढ़ा दिया, ताकि ये चीजें हमारे लिए possible हो सके. ये तीन तो mainly पहली वाली है ना. इवन ये रिड्यूस पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस भी, अगर मिनरली ज्यादा अपटेक रहेगा, अच्छा अपटेक रहेगा मिनरल्स का, अंदर जाएंगे अच्छे से मिनरल्स जो अवेलेबल हो पाएंगे प्लांट्स के लिए, क्रॉप्स के लिए, द मोर द मिनरल्स विल बी द मोर देयर ग्रोथ विल बी, एंड ऑल्सो दिस विल लीड टू द स्ट्रॉन्गर ग्रोथ. ठीक है तो लॉसेज विल बी लेस, मतलब टूटना वगैरह, डिस्पर्शन वगैरह जो हो जाना, यहाँ जो डेहिसेंस हो जाती है बिफोर मैच्योरिटी, ये सारी चीजें जो है वो पॉसिबली नहीं होंगी, क्योंकि एक स्ट्रक्चर, एक अच्छा ग्रोथ स्ट्रक्चर जो है वो अवेलेबल होगा. ठीक है सो दिस इज दीज आर द सम ऑफ द बेनिफिट्स वी कैन से दैट विच आर प्रोवाइडेड बाय द जीएमओस, दैट विच आर गिवन टू दीज टाइप ऑफ द ऑर्गेनिजम्स विच हैज बीन जेनेटिकली मॉडिफाइड. क्योंकि बेसिकली क्या रीजन है ये सारे बेनिफिट्स देने के लिए, कि हमने इतना बड़ा स्टेप ऑफ बायोटेक्नोलॉजी जो है, प्रोसेस है पूरा बायोटेक्नोलॉजी का, हमने चलाया. ठीक है एक हमने चेंज लेके आनी चाहिए, वो चेंज आ गई, वो हमारे पास अवेलेबल हो गया एज अ जो पूरा प्रॉपर, हमने डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग के साथ क्लिनिकल अप्रूवल सारा कुछ ले लिया, हमने टेस्टिंग वगैरह सब कुछ करवा लिया, एंड हेंस वी हैव ऑब्टेंड वन ऑफ दोज मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म और अ सेल. ठीक है इतना सब कुछ करने के बाद हमारी क्रॉप्स रेडी हैं जेनेटिकली मॉडिफाई होने के बाद, अब इस स्टेज पे आके जब आप ग्रोथ कर रहे हो, जब आप इनको ग्रो करोगे, आप अपनी क्रॉप्स को लगा दोगे, वहां पे अगर इन केस हमने ये फीचर्स ना दिए होते इनको, तो क्या होता? हमने ग्रो किया क्रॉप को फील्ड में, वहां जाके क्या हुआ, बाय चांस बाय नेचर यू कैन से देयर वाज अ चेंज इन द पीएच ऑफ द सॉइल, यहाँ देयर वाज अ टेम्परेचर चेंज. ठीक है टेम्परेचर चेंजेस कंडीशन तो आती रहती, क्लाइमेटिक कंडीशन में मोर ऑफ द रेनफॉल, ठीक है लेसर ऑफ द रेनफॉल, ड्रॉट कंडीशन, ऐसी कोई भी कंडीशन अगर फील्ड में लगे पड़े पे, इन क्रॉप्स के लगे पड़े पे, इन मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स के लगे पड़े पे अगर हो जाती हैं, तो हमारी क्रॉप्स को क्या होगा, हमारी क्रॉप्स डैमेज हो जाएंगी, ऑब्वियस है ना. तो जितना हमने प्रोसेस किया, जितनी मेहनत लगाई, वो सारी की सारी फिर से जीरो है ना. तो ये सारा कुछ ना हो, इसीलिए जितने भी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स होते हैं, उनको कुछ एक एक्स्ट्रा एडिशनल फीचर्स भी दिए जाते हैं, एंड दीज आर एक्टिंग एज द बेनिफिट्स फॉर अस इवन. अगर वो एबायोटिक स्ट्रेसेस को टॉलरेंट रहेंगे, रेजिस्टिव रहेंगे, तो वो ग्रोथ ज्यादा देंगे. अगर न्यूट्रिशनल वैल्यू ज्यादा देंगे, तो हमें न्यूट्रिशनली ज्यादा सर्व करेंगे. अगर ये रेजिस्टिव टू बायोटिक एबायोटिक हैं, या पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस कम दे रहे हैं, तो इन तीनों फीचर से, 1, 2, and 3, इन तीनों फीचर से यील्ड ज्यादा बढ़ रही है. पॉसिबली क्या हो रहा है, ह्यूमन ही सर्व हो रहा है ना. तो ये सारी चीजें जो है ये एडिशनल फीचर दिए जाते हैं, अपार्ट फ्रॉम द वन विच वी डिजायर टू मेक अ चेंज इन द जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म. अपार्ट फ्रॉम ऑल दोज, दीज आर एडिशनल चेंजेस दैट विच आर गिवन टू इट. ठीक है सो ये भी पूछा जा सकता है कि से अगर आपको जैसे कोई एग्जांपल दे दिया बीटी कॉटन है, ठीक है, व्हाट चेंजेस वर मेड टू द कॉटन प्लांट फॉर इंक्रीजिंग इट्स यील्ड. वो तो मेन है ही है, जो जो चेंजेस उसकी करी हैं, जो हमने बॉलवर्म्स हैं उनको हमने क्या किया, सिंपली कैसे भी करके, मतलब जो भी हमारा प्रोसेस है वो भी समझाऊंगी मैं सारा. तो वो प्रोसेस के साथ हमने क्या किया, जेनेटिकली मॉडिफाई किया और बॉलवर्म्स को हमने खत्म करवा दिया, सो दैट जो कॉटन की यील्ड है वो हमारे पास अच्छी आ सके. ठीक है वो तो एक उसका मेन फीचर ये वाला है, लेकिन एडिशनल फीचर्स क्या है ये वाले, ये भी तो लिखोगे आप साथ में. ठीक है फॉर एवरी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, किसी का नहीं भी पता, अगर आपसे पूछें कि व्हाट विल बी द मॉडिफाइड कैरेक्टरिस्टिक्स,
ये तो है ही है, ठीक है. सो दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द प्रोमिनेंट वंस विच विल बी देयर फॉर ऑल द जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स. ओके, एनी कंफ्यूजन? समृद्धि, यू आर ऑल्सो रेजिंग योर हैंड इन बिटवीन. You had any doubt or it was, if you have any doubt, then please raise it again. Anji. Okay. So now coming to the next, for further we have to study about the various genetically modified organisms. So humne jo scientists logon ne jo ye botanist vagera hain in logon ne study kiye aur banaye. So unme kya kya changes unhone show kari hain, yani kaise kaise ye changes aayi hain, क्या क्या बेनिफिट्स हमें हुए उसके बाद, तो वो सारा कुछ पढ़ने के लिए वी हैव द फर्दर स्टिल सर्टन ऑफ द एग्जांपल्स वेयर ऑल दिस बायोटेक्नोलॉजी टेक्निक हैज बीन प्लेइंग इट्स रोल. ठीक है, सो द वेरी फर्स्ट रोल हैज बीन प्लेड इन द मेकिंग अप ऑफ द क्रॉप्स, बिल्डिंग अप ऑफ द क्रॉप्स विच वर आई कैन से इंसेक्ट और पेस्ट से अटैक हो रही थी. ठीक है, जो रेजिस्टिव नहीं थी, ससेप्टेबल थी, इंसेक्ट ससेप्टेबल एंड पेस्ट ससेप्टेबल. ठीक है, तो पहला कंडीशन हमारे पास बायोटिक फैक्टर्स है. So the very first example, which is a very important example and a common example, that is of BT cotton. BT cotton ki maine example starting of biotechnology principles and processes jab yahan se shuru kiya tha wahan pe li thi maine sabse pehle BT cotton ki example, just to explain what we are going to do, and after that we have applied this concept ऑन द कॉटन प्लांट ऑल्सो, क्योंकि हमने वो सारा पढ़ लिया कि हमारा वो प्रोसेस क्या था और अब हमारे पास जो अवेलेबल हुआ दैट इज अ बीटी कॉटन प्लांट. ठीक है, दैट इज अ जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट, कॉटन प्लांट. ठीक है, इसको एक नॉर्मल कॉटन क्यों नहीं बोल रहे हैं, व्हाई वी आर अटैचिंग दिस नेम टू दिस, दिस इज बीटी. बीटी स्टैंड फॉर अ बैक्टीरियल स्पीशीज दैट इज बेसिलस थुरिंजियेंसिस. दिस इज Bacillus thuringiensis, BT. Bacillus thuringiensis. Okay. Bacillus thuringiensis. This is a bacteria. Basically, this has certain toxins which are insect specific. ठीक है, ये toxins insects के against काम करती हैं ज्यादातर, तो इसलिए इसको identify किया गया as a major organism which could help us in increasing the yield of the cotton. Actually, in normal scenario, what was happening was, say there is a crop, this is the cotton ka plant hai, theek hai? Normally, cotton is tarah se grow karegi na, fibers achhe se aayenge, ye crop hai uska, say this is just a rough sketch I'm making, okay? This is a cotton ball, jo balls ki form mein hume available hota hai, cotton flowers, agar aap logon ne dekhe honge kahin, so they are like having these fibers, ye white color ka jo maine yahan cloudy sa banaya. So this is a white fibrous material that which is obtained. ठीक है, normal growing cotton plant जो था उसके अंदर एक problem arise होनी शुरू हो गई that there were certain organisms called ball worms. These ball worms they try to make the holes under the developmental stages within the flowers. Flowers के अंदर holes create करते थे, ये ball worms invade कर जाते थे अंदर, flower के अंदर आ गए. ठीक है, जब ये अंदर आ गए यहाँ पे इन्होंने कुछ केमिकल्स सिक्रीट करने शुरू कर देने जिससे ये हमारे फाइबर्स की जो यील्ड है ये रिड्यूस हो, मतलब वो केमिकल्स जो थे दे वर एक्चुअली इनहिबिटिंग द ग्रोथ ऑफ दीज फाइबर्स, एंड व्हाट वाज ऑब्टेन्ड एज अ रिजल्ट दे वर ओनली वेरी स्मॉल स्मॉल लेंथ फाइबर्स, बहुत ही छोटे छोटे से फाइबर्स ऑब्टेन होते थे, मतलब डाइजेस्टेड टाइप के, आप समझ सकते हो जैसे एक प्रॉपर फाइबर बड़ा होता है. ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या है, छोटे छोटे से धागे हमें नजर आते थे इस तरह. ठीक है, वेरी स्मॉल फाइबर्स, वेरी स्मॉल साइज्ड फ्रेगमेंट्स ऑफ द फाइबर्स. ठीक है, द यील्ड ऑफ द क्रॉप वाज नॉट एप्रोप्रिएट, इट कुड नॉट आल्सो सर्व अस फॉर द कॉटन यार्न्स एंड एवरीथिंग, जो कॉटन हम लोग बना सकते हैं वो भी नहीं हमें मिल पाई. ठीक है, तो उसके लिए देन द पीपल दे फाउंड आउट अ सोल्यूशन एज फ्रॉम द आरडीएनए टेक्नोलॉजी. Then they located for the DNA, पूरा का पूरा उन्होंने DNA को सर्च किया, चेक किया, फ्रेगमेंट्स किए, जीन ढूंढा, दैट जीन ऑफ द कॉटन प्लांट विच वॉज एक्सेप्टिंग दिस चेंज. ठीक है, कॉटन प्लांट के DNA के ऊपर एक ऐसा जीन उन्होंने लोकेट किया जो कि बॉलवर्म्स के आने वाले केमिकल्स को एक्सेप्ट करता था, उसके एक्शन को एक्सेप्ट करता था. ठीक है, ससेप्टेबल था उसको. ठीक है, जब वो जीन मिला
अब उसके लिए उस जीन को अगर निकाल के हम रिप्लेस करना चाहें किसी और जीन के साथ, तो हमें वैसा ही स्ट्रक्चर देने वाला एक जीन चाहिए, लेकिन हमें वो ससेप्टेबल टू केमिकल्स नहीं चाहिए था, हमें रेजिस्टिव टू केमिकल्स चाहिए, तभी तो हम अपने कॉटन के प्लांट को बचा पाते हैं। ठीक है, अब लोगों के माइंड में पता था ऑलरेडी, मतलब जैसे बहुत सारी रिसर्चेज एंड सर्चेज हो चुकी होती हैं पहले से, जब भी कुछ नवी टेक्नोलॉजी आती है तो उसके हिसाब से, तो देयर वाज लाइक बहुत ज्यादा रिसर्चेज हो चुकी थी, एंड दे द पीपल दोज वर इन कंसर्न टू दीज टेक्नोलॉजीज दे वर नोइंग दैट दिस बीटी दैट इज प्रोड्यूसिंग सर्टन टॉक्सिंस, दैट इज बैसिलस थुरिंजेंसिस, दैट यूज टू प्रोड्यूस सर्टन टॉक्सिंस, बीटी टॉक्सिंस विच आर हैविंग द इंसेक्ट स्पेसिफिक एक्शंस। ठीक है, मीन्स अगेंस्ट इंसेक्ट अगर आपको कुछ जीन्स चाहिए हैं तो वो मेनली यहाँ से मिल सकती हैं, ऐसा जो है इसमें स्टडीज हो चुकी थी बीटी के ऊपर। ठीक है, तो अब ये इंसेक्ट ही है बॉलवर्म्स, इसके लिए जीन लोकेट किया गया बीटी से। ठीक है, बीटी के अंदर बैसिलस थुरिंजेंसिस के अंदर एक ऐसा जीन ढूंढा गया जो बॉलवर्म्स के केमिकल्स को रेजिस्टिव हो जाए। ठीक है, प्लस एक ऐसे कुछ केमिकल्स प्रोड्यूस करे जब ये बॉलवर्म्स आए कि वो वाले केमिकल्स जैसे पहले बॉलवर्म्स केमिकल डालते थे कॉटन के ऊपर, अब ये कॉटन डालेगा बॉलवर्म्स के ऊपर और बॉलवर्म्स किल हो जाए, ताकि हमारे जो फाइबर्स हैं वो खत्म ना हो, वो डीजनरेट ना हो जाए बिफोर दे आर बीन प्रोड्यूस, उससे पहले खत्म ना हो जाए। ठीक है, सो दैट इज फ्रॉम देयर द बैसिलस थुरिंजेंसिस वॉज द बैसिलस थुरिंजेंसिस केम इन टू एग्जिस्टेंस, द कंसेप्ट ऑफ दिस केम इन टू एग्जिस्टेंस, एंड देन द पीपल कंसर्न विद दिस they hand over the full of this RDNA technology, DNA is liye, dono ko cut off kiya, then rejoin kiya, and everything, and finally they could lead to the formation of the BT cotton. ठीक है, now what actually the changes were happening? BT cotton के अंदर ऐसा था क्या? अब BT मैंने बताया Bacillus thuringiensis, ये कुछ एक special तरह के protein crystals तैयार करता है, कुछ produce होते हैं, form होते हैं इससे, कुछ protein crystals तैयार होते हैं from this particular organism. That particular gene which was you can say introduced into the cotton plant. अब वो जीन क्या कर रही है, उसने कुछ एक प्रोटीन क्रिस्टल स्पेसिफिक वंस जो है वो प्रोड्यूस किए, ठीक है, क्रिएट किए, राइट। ये प्रोटीन क्रिस्टल्स इनिशियली इनएक्टिव स्टेट में होते हैं, ठीक है, इसकी इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज होती हैं, मतलब दे आर टू किल द इंसेक्ट्स। ठीक है, दीज प्रोटीन क्रिस्टल्स दे वर हैविंग सर्टन प्रोटीन्स, they were producing some of the proteins that which were having the insecticidal properties, but these protein crystals they were found in the inactive forms that are called as protoxins, inactive forms mein hote hain. Ab ye activate kab honge, jab bollworms aaye, they started eating these, hai na, they started killing up of the fibers in between, kya karenge, yehi karenge na, bollworms aaye. Now when they started its action on the cotton plant, there when they engulf it, bollworms, jab is genes ko engulf kiya, jab ye cotton plant ka gene un bollworms ke andar gaya, there it became active. It became active inside the gut of bollworms. Bollworms ki guts ke andar jaake, gut system ke andar jaake, digestive system, alimentary canal ke andar jaake, wahan pe activate ho gaye. ठीक है, अब जब ये एक्टिवेट हो गए, दे बिकेम एक्टिव इनसाइड द गट ऑफ द बॉलवर्म्स, व्हाई सो, ऐसा क्या हुआ गट के अंदर, क्योंकि यहां पे थी एल्कलाइन पीएच, दे रिक्वायर्ड द एल्कलाइन पीएच फॉर देयर एक्टिवेशन, बिकॉज इट शोड द एल्कलाइन पीएच, दे बिकेम एक्टिवेटेड, व्हेन दे बिकेम एक्टिवेटेड दे स्टार्टेड प्रोड्यूसिंग अ टॉक्सिन। ठीक है, यहां पे उन्होंने एक टॉक्सिन, पहले तो वो इनएक्टिव थे जब तक ये प्लांट के अंदर थे इनएक्टिव स्टेट पे, लेकिन जब बॉलवर्म्स आए अपना काम शुरू किया, इधर से इसका काम शुरू हो गया, दैट इज इन द एल्कलाइन पीएच इट स्टार्टेड रिएक्टिंग टुवर्ड्स द एपिथेलियल टिश्यूज ऑफ दिस बॉलवर्म्स। एपिथेलियल टिश्यू जो गट लाइनिंग का था उसमें इसने क्या किया, पोर्स क्रिएट करने शुरू कर दिया, बिकमिंग एक्टिव, एक्टिव लिख दिया ना मैंने, दे बिकम एक्टिव, ठीक है, एंड देयर बाय स्टार्टेड क्रिएटिंग द पोर्स, these started creating the pores in the lining of the gut system, thereby jab ye pores ban gaye, organism jo hai uski ek natural jo structural formation hoti hai wo khatam honi shuru hogi, degenerate honi chahiye na, matlab not degenerate actually but it's starting distorting, theek hai, because of which this could also lead to the killing of the this organism that is the bollworm।
So creating the pores plus killing the insects. These insects that are the bollworms. हो गए किल. जिस वजह से अब ये bollworms वापस अपना action नहीं create कर पाए and hence we could get this whole length, full length of the fibers from the cotton plant. ठीक है. The gene which was isolated, which had this toxic properties, that genes they were called as the cryogenes. ठीक है. Write it with small c. Okay. Small c cry. They are the genes that which are responsible for providing the toxic proteins. And the proteins are with capital R. Sorry, capital C. ठीक है. Cry capital वाला. They are the proteins. Cry small वाला. They are the genes. The cryogenes, they are of numerous types. ठीक है. बहुत बहुत सारी तरह की genes हैं ये available हैं जो different different actions create करती हैं. For example, the genes which are acting on the bollworms, they are of the type cry 1 Romans में AC and cry C small लिखना है हमेशा. ठीक है. जीन का नाम लिख रहा हो तो C small. Cry 1 AC and cry 2 AB. There is another gene which is cry 1 AB which acts against the corn borers. Corn borers. ठीक है. So this is, these are the different genes, cryogenes, that which have the toxic properties, that which produces the toxic chemicals which actually kills the bollworms. ठीक है. So next we will be continuing in the next lectures. Any doubt from today?